हाय सांग मैंने नमस्कार जय जगन्नाथ आपण मैंने केमते आपण मैंने आई होप आपण मैंने भल थे। तो सांग मैंने देखी पड़े तो आज आमर ए बर्षर स्नेकेट सेटअप आसी जाइए कौन कौन गोटे टी रिव्यू नहीं आपको देखेबी बस वीडियो को शेष पर्यटन देख एंजॉय करूँ एंड मोस्ट लास्ट सब्सक्राइब जब न कर सब्सक्राइब चैनल को कर दिखाँ। ओके तो देखिपे गोटे रील YGR9 ब्रिडल लाइन गोटे फ्रॉक देखे दू सब प्रथम ए फ्रॉक टू आरंभ कर देखिपे यहीटा को आम कहूँ दुश्मन फ्रॉक। ओके देखिपे दुश्मन फ्रॉक के एपट सेपट हो बॉक्स रे देखिपे देखे दू सरी गली पड़ा देखिपे दुश्मन फ्रॉक यार हुक देखिपे बट ये फ्रॉकटा मत एत खास लगे माने अटैक बहुत बढ़िया जाए एथरे जानी रखु जो जगह माने माछ को फ्रॉक ए सब फ्रॉक भर को फ्रॉक अटैक करेंगे या सियोर अटैक करेंगे ये जगह बट किंतु ये माने किले 1.5 किलो माछ ठीक ठाक अच्छी कि बड़ माछ ये मिस अधिक हुए। ओके तो आपण मैंने कौन करेंगे ना बेसी ना कंटा को जस्ट एतिके मैंने एतिके जस्ट टिके टेकीदेवे तो ये बहुत बढ़िया हुकअप हम जे पर्यटन टेकी ना टे कम हुकअप मिस हमार चांसेस टिके टेकीदेवे बढ़िया भी हुकअप भितर आउ बहुत बढ़िया रिजल्ट मिले एथि मुझे किणी देखिपे दुश्मन फ्रॉक आउ यार प्राइस मत पड़ी एति जोटा आप स्क्रीन पे देखिपे आप चाहिए भी किनी पारे। ओके तो दुश्मन फ्रॉक आपने देखिले एबे आउ गोटे फ्रॉक देखो जोटा कि मोर वन ऑफ द बेस्ट फ्रॉक भीतर गोटे देखिपे यहाँ हूँ लुकानार मुल्लर फ्रॉक देखिपे देखो एक्चुअली मु जेब्रा पैटर्न वाला फ्रॉकटा आने किंतु माने से फ्रॉकटा कौन कहले टिके माने रबर तार पर हार्ड पड़े बट ये जो देख पड़ते रेड देख पड़ते ए कलरटा एटा जल्दी फाटे ए कलरटा जल्दी फाटे किंतु यार गोटे भी जी देखी बेनिफिट माने प्रीवियस ईयर यूज करके जानिली ए फ्रॉक रे बहुत कम फीस जोटा मिस होती ये फ्रॉक रे बहुत देख पड़ते यार रबर क्वालिटी केते बोले एते सॉफ्ट एटार रबर क्वालिटी बहुत सॉफ्ट एते प्रकार कलर फ्रॉक अच्छी सबुठु बेस्ट रबर क्वालिटी यही कलर फ्रॉक आसे देखिपे रेड चिट्टो कलर फ्रॉकटा यहाँ 21 ग्राम जदि आपण मैंने बाय करेंगे यहाँ आपन को पड़ 200 टंका किए किए 210 टकर बिकुंट। ओके या भर आउ गोटे देखे दूसरी आउ गोटे फ्रॉक आनी देखिपे यहाँ हूँ नोभा 65 यहाँ भाई कौन कह या विषय यहाँ तो भाई कह कल प्राय ही खेले ये सब पकाए एथर छोट माछ हूँ कि बड़ माछ हूँ सबु प्रकार माछ या अटैक करते देखिपे यहाँ हूँ नोभा 6 या हुक्स क्वालिटी भाई बहुत जबरदस्त देखिपे हुक्स देखिपे या हुक्स केते शार्प हुक आर बहुत जबरदस्त क्वालिटी हुक आ फ्रॉक भी देखिपे यहाँ कलर केमती अच्छे देखिपे को पैटर्न फ्रॉक यहाँ आपण मैंने देखिपे बहुत बढ़िया आउ पानी रे यहाँ बहुत एक्शन बढ़िया बट आपको टिके टेकिया पड़ो आ जिते बड़े आप फ्रॉक यूज करेंगे यार जो ग्लूटा टे देते आपको गोटे थर खोलीदेवे गोटे सूता आधार गुड़े पूरे गोटे मैंने फ्रॉक रे देदेवे आपको देखेदेवी गोटे वीडियो बनईकि आपण मैंने देखिए जिहाती भाव में आपको एंजॉय मैंने करेंगे जे आपन केबे भी मतलब फ्रॉक जो नुह कि बाहर बनी आउ माने बेंगर जो माने जो वेटा के देखदेली आपको आउ एबे मु देखेबी मोर सबुठ जो बड़ा फेवरेट फ्रॉक माने जिते प्रकार मो फ्रॉक खेले देखिपे जितकी देखली बट सबुठ मो फेवरेट देखिपे यही फ्रॉकटा देखिपे ये फ्रॉक नाटा आपण मैंने देखिपे ये थी देख देखिपे ये फ्रॉकटा मुझे ब्राइटनेस कमे दूसरी देखते चिट्टो फ्रॉक। ओके यहाँ हूँ लुकानार चिट्टो फ्रॉक आपण मैंने देखो जो मैंने स्पिनिंग भाई मैंने खेलुंट से मैंने तो भाई मैंने आपको पकई पारे बहुत माने कारण यहाँ जो नुह कि यहाँ बहुत माने लाइट मतलब यहाँ 10 ना 12 ग्राम रही है 12 ग्राम यहाँ थाए देखिए बर्ते बहुत हल्का एबे भी तो भाई 10-12 ग्राम लेके कि कंपनी बहुत कमे देती यहाँ 10 ग्राम पाखापाखि मत लगुच यहाँ देखिपे लुकानार चिट्टो फ्रॉक भाई एथेर भाई जी मुझे स्नेकेट धरती आज मैं जिते दिन खेली बहुत दिन लास्टिंग करदी आपने चाहिए मुझ प्रीवियस ईयर जो नुह कि चिट्टो फ्रॉक एपर्तन खेलुची चिट्टो फ्रॉक चली तार मुझे देखेबी लास्ट को एंजॉय करेंगे निश्चित भाव में देखिपारे मुझे देखा आपको रही गोटे मिनिट जी मुझे देखेबी आपको देखो यहाँ मोर प्रीवियस ईयर फ्रॉक यार पूरा थोड़ी फाटी पूरा देखिपे या देखा आपको यार देखो यार पूरा थोड़ी फाटी पूरा मैंने आ थोड़ी किसी ना ये मुहटा फाटी आउ ये तल पूरा चिरी देता माछ मुझे कौन करना फेविक्विक आ बाली आपको देकी पूरा या देखिपे लगे देजी पुणी भी खेलुचे आ कंटा देखिपे कंटा भी धीरे धीरे जंक होगा लगे देखिपे जूम ब्लर हो कारण देखिपे कंटा एपर्तंत देखो जंक लगे बट फिर भी चलती फ्रॉक मार्केट नब ये फ्रॉक भाई जिते फ्रॉक नुहतु जेड़ बड़ फ्रॉक माछ खसीजे कि आपको जब टिके टाइम देके मारे पेसेंस टिके माने फिशिंग भल करेंगे
भाई जेड़ बड़ माछ हुक अप रही बहुत बढ़िया कंटार मैंने बढ़िया लगे पूरा खेल छोट माछ बड़ माछ सब प्रकार माछ अटाक करेंगे तो ए सब देखे सारे एवं लाइन देखेबी जोटा हूँ मोर YGR9 देखिपे YGR9 आउ यहाँ हूँ 150mm देखिपे 150 मीटर सूता यहाँ आउ यहाँ हूँ 32mm आउ यार देखिपे 59 LB अच्छी माने 59 LB आपण मैंने कैलकुलेशन करेंगे केते किलो वेट क्यारी कर ये आराम से वेट लिफ्टिंग कर आउ मत यहाँ बेसिकली एत भी खास लगे बट यहाँ बहुत लॉन्ग टाइम जाए भाई बहुत माने जो मैंने टे लॉन्ग टाइम खेल चाहते आउ माने डेली खेलुं ए लाइन बहुत बढ़िया हम कि सूता टी कम रेट कारण मुझे बेटकास्टिंग खेले टे सूता कम रट यहाँ बहुत लास्टिंग बहुत दिन लास्टिंग कला कारण मुझे करी यहाँ यूज करी देखो दिए अपना सूता को यहाँ कूलर YGR9 देखिपे यहाँ हूँ YGR9 देखिपे YGR9 यहाँ YGR9 32mm लाइन यहाँ देखिपे YGR9 बहुत बढ़िया सूता भाई बहुत कम माने कटे बट आपण मैंने ध्यान रखिथे आउ ओरिजिनल सब देखिए ये जो क्यूआर टा थो जिते सूता जहाँ भी किणुंट आपण मैंने देखिए यहीटा जब थी आधे लगी जानवे ही ये ओरिजिनल कारण मार्केट रे बहुत डुप्लिकेट लाइन भी आर आसी तो आपण मैंने यहीटा देखिए निश्चित भाव किणवे कारण यहीटा कॉपी हो पारे ये जो लोगोटा यहीटा मिलूनी प्राय पाखापाखि कौटी तो YGR9 आउ एबे लास्ट रे जोटा देखेबी मोर हूँ टाकुआना रिल देखिपे कारण यहाँ मुझे बहुत दिन खेली टाकुआना आउ सॉरी गाइस मैं टाकुआना रिल देखेबी बट ता पूर्व गोटे जिन स्पिनर देखी दूसरी बेसिकली लुकाना स्पिनर खेले बट ए थर गोटे नुआ स्पिनर किसी जहाँ पाल्टी स्पिनर कौन देखिपे यहाँ आंग्लर आजम भाई स्पिनर यहाँ अवश्य ट्राए एपर्तन करनी कारण नई गोली पानी चलती देखिपे पाल्टी स्पिनर यहाँ देखिपे पाल्टी स्पिनर यहाँ देखिपे पाल्टी स्पिनर यहाँ आईटा बहुत भल स्पिनर कहते बट एपर्तन मुझे ट्राए करनी एपर्तन एक भी मिछटा कहबी ट्राए तो करनी भाई कहीपरि एत भल कि खराब ट्राए कलापर बड़ मत कारण या हुकटा मतलब छोट लगुच एत भी खास हुक नुह गोल बड़ हुक नुह देखिपे मैं देखा खेलला जना पड़ो स्पिनर क्वालिटी केमती कौन आउ शेष में आपको देखिए मो रिल जोटा आसे लुकाना टाकुआना देखिपे लुकाना टाकुआना पूरा बढ़िया माने माखन चलती ये रिलटा बट यार गोटे गोटे प्रोब्लेम अच्छी जे रिलटा जल्दी खराब हम जिते खराब करेंगे मुझे जो भाई नंबर देवी टे टाइम लगे कि करदे आउ ये बेसिकली आप जोड़ा बेरिंग एटी इनस्टल हम आ या तले गोटे ये रड पोल रड तले जोड़ा बेरिंग टोटली 4टा बेरिंग इनस्टल हम आ ये बहुत लॉन्ग टाइम जाए जीव बहुत टाइम जाए जीव ये आउ सब या पल उपर टे ध्यान रखिए पलटा जल्दी टे कटे तो पल आपने स्टक रखिए पल जब दाबी दुबी चलेबे बेसी ना सार्प जब खराब हो जाए ताले ये रडटा आपंकर गियर खराब करदेव ओके पल ध्यान रखिए बस आउ रिल बहुत बढ़िया अच्छे देखिए पूरा माखन मार्का रिल पूरा ये देखिए पूरा माखन मार्का रिल ये तो आज वीडियो केमती कौन लगा निश्चित भाव कमेंट करें ओके।